हेलो दोस्तों, कैसे हो सब लोग। मैं आशा करूँगा आप सब अच्छे होंगे। अगर आप अच्छे नहीं हो तो भगवान से प्रार्थना करूँगा आप जल्दी से जल्दी अच्छे हो जाओ। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप देख सकते हैं हमारे पास राजेश रेडियो की जो टेप है वो रिपेयरिंग के लिए आई है। तो यहाँ पर जब हम इसको ब्लूटूथ कनेक्ट करने के बाद जब हम इसको स्पीकर में लगाते हैं तो इसके अंदर बिल्कुल भी साउंड नहीं आ रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हो एम्पलीफायर के पीछे स्पीकर के 4 वायर हैं, ये आप देख सकते हो। ये एक और ये दूसरा और एक कनेक्टर के अंदर है, ठीक है। यानी कि 2 आईसी ये है और 2 आईसी ये है, 4 आईसी वाली ये एम्पलीफायर है। तो हम इसको रिपेयरिंग करेंगे। अगर आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखोगे तो आपको पूरी वीडियो समझ में आ जाएगी और आप भी एम्पलीफायर्स घर पर सुधार सकते हो। तो प्लीज़ वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखना, यही गुजारिश है आपसे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और गाइस, हमने जो एम्पलीफायर है वो खोल लिया है जिससे आपका टाइम बचे, ठीक है। और जो हमारा कैमरा है वो भी हमने स्टैंड में फिट कर दिया है जिससे हमें काम करने में और आसानी हो। तो यहाँ पर हम इसको ओपन कर लेंगे और ओपन करने के बाद आप देख ही सकते हो इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा धूल जमा हुआ है, क्योंकि ये ट्रैक्टर के अंदर गाइस चल रहा था। कस्टमर का कहना है ये ट्रैक्टर के अंदर चल रहा था, ठीक है। तो हम इसको थोड़ा सा इसको साफ़ कर लेंगे ब्रश से। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमने साफ़ कर लिया है एम्पलीफायर को। और इसके अंदर गाइस आप देख सकते हो 2 प्लेट लगी हुई है। एक तो ये वाली 4440 डबल आईसी इसके अंदर लगी हुई है और एक प्लेट इसके अंदर लगी हुई है। जो दोनों के वायर बाहर निकल रहे हैं मैंने आपको पहले ही दिखा दिया था। ये जो वायर है ये एक प्लेट के हैं और जो 2 वायर हैं ये दूसरी वाली प्लेट के हैं। तो हमें एक प्लेट के अंदर ही जो आईसी है उसको डालना है। अगर आपके पास भी ऐसे कौन सा भी एम्पलीफायर आए आवाज़ से रिलेटेड तो आपको आईसी चेंज करना है गाइस, क्योंकि 4440 आईसी ट्रैक्टर के अंदर ज़्यादा ख़राब होती है। ये हमारा एक्सपीरियंस है, क्योंकि दोस्तों हम रिपेयरिंग का ही काम करते हैं ट्रैक्टर वगैरह टेप वगैरह की। तो आपको भी इसके अंदर आईसी पहले हाथ लगा के चेक कर लेना है। एम्पलीफायर को चालू करके मेमोरी सॉकेट लगा के इसको चेक करना है। अगर इसके अंदर आईसी हीट हो रही है तो आपको गाइस आईसी चेंज कर देना है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर हम इस प्लेट को पीछे से स्क्रू से खोलेंगे और इस प्लेट को बाहर निकाल कर इसके अंदर आईसी हम लगाएंगे। तो यहाँ से मैं इसको जो स्क्रू दोनों लगे हुए हैं ये निकाल लेता हूँ। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर आपको पूरा सॉल्यूशन बताऊंगा, चेक करके भी बताऊंगा आपको। दोस्तों, फेक वीडियो इस चैनल पर आपको नहीं देखने को मिलेगा, तो प्लीज़ इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि आपके लिए ही हम वीडियो बनाते हैं। तो यहाँ पर हम स्क्रू दोनों खोल लिए हैं और जो है प्लेट हमारी खुल चुकी है। तो यहाँ पर जो आईसी के ऊपर हीट सिंक शीट लगी हुई होती है उसको भी हम खोल लेंगे, क्योंकि दोस्तों ये इसलिए लगी होती है ट्रैक्टर के अंदर जब आवाज़ आता है इसके अंदर तो आईसी ज़्यादा गर्म होती है। इसको ठंडा करने के लिए हीट सिंक प्लेट लगी हुई है। तो हम इसको दोनों स्क्रू पे इसको भी हम खोल लेंगे। ऐसे आप देख सकते हो, इसको मैं खोल लूँगा। तो यहाँ पर 2 स्क्रू लगे हुए होते हैं, आपको वो भी दोनों भी खोल लेना है। तो यहाँ पर मैंने भी ये स्क्रू है दोनों खोल लिए हैं। और खोलने के बाद ये आप देख सकते हो 4440 डबल आईसी लगी हुई है इसके अंदर। तो यहाँ पर ये आईसी दोनों ख़राब हो चुकी है, हम दोनों इसको बाहर निकाल कर चेंज कर देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोनों आईसी ख़राब हो चुकी है हमारी ये, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों, यहाँ पर हम एक बार जो है इसको 12 वाट करंट देके भी चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसके अंदर लाइट आ चुकी है, सामने भी आ चुकी है, बीटी लिखा हुआ आ गया है। तो यहाँ पर अगर आपको आईसी चेक करना है ख़राब है चालू है तो आपको यहाँ पर थोड़ी सी देर हाथ लगाना पड़ेगा ऐसे। तो आपको पता लग जाएगा कि आईसी अगर ख़राब होगी तो ज़्यादा हीट होगी, ठीक है। यहाँ पर मैं हाथ लगा रहा हूँ तो बहुत ही ज़्यादा गर्म हो रही है आईसी।
या फिर आपके पास कौन सा भी पेस्ट हो, थोड़ा सा आपको पेस्ट लेके आईसी के ऊपर लगा देना ऐसे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो ये वाली आईसी है ज़्यादा मेल्ट हो रही है, यानी कि ये वाली हमारी आईसी ख़राब है और ये भी आईसी दोनों ख़राब है। तो हम दोनों को चेंज करेंगे, फिर हम चेक करेंगे जो हमारा प्रॉब्लम था वो सही हुआ है नहीं हुआ है। तो यहाँ पर मैं इसको एम्पलीफायर को बंद कर लेता हूँ और बंद करने के बाद यहाँ पर इसको प्लेट को अच्छी तरह से काम करने के हिसाब से एडजस्ट कर लेता हूँ और थोड़ा सा ब्रश की मदद से इसको थोड़ा सा प्लेट को हम साफ़ कर लेंगे। ठीक है, आपको जूम करके अच्छी तरह से दिखाऊंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये वाली हमारी प्लेट है और दोनों आईसी हम निकाल कर लगाएंगे, फिर चेक करेंगे जो हमारी आईसी लगाने के बाद हमारी आवाज़ आती है नहीं आती है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा इसको सफ़ा कर लेंगे, या कह सकते हो साफ़ कर लेंगे अच्छी तरह से। ठीक है गाइस, यहाँ पर साफ़ करने के बाद आपको पेस्ट लेना है थोड़ा सा, और पेस्ट लेने के बाद आपको आईसी के ऊपर लगा देना है। ठीक है, तो यहाँ पर मैं लगा लेता हूँ ऐसे। तो पहले हम ये वाली आईसी जो है निकालेंगे, उसके बाद जो दूसरी वाली आईसी है वो निकालेंगे। तो यहाँ पर मैं पेस्ट लगा लेता हूँ। आपको भी पेस्ट लगाना ज़रूरी है, पेस्ट से आसानी होती है आईसी को निकालने के लिए। तो यहाँ पर मैं पेस्ट लगा लिया है, देख सकते हो आपको भी पेस्ट लगा लेना है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर मैंने अच्छी तरह से पेस्ट को लगा दिया है। उसके बाद दोस्तों आपके पास ये वाला डिश होल्डिंग पंप ज़रूर होगा, जो काम करते हैं उनको पता होगा, ये वाला पंप होगा। ये दोस्तों ऐसे आपको करना है और जो भी सोल्डरिंग है इसके अंदर चली जाएगी, ये आप वीडियो में देख सकते हो। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा पेस्ट लगाऊंगा आयरन पे। दोस्तों यहाँ पर जो हमारी ख़राब आईसी है वो पूरी तरह से निकल चुकी है हमारा एम्पलीफायर के अंदर से, आप देख सकते हो बहुत ही मस्त तरीके से निकली है। तो एक पिन इसका रह गया है, उसको भी हम बाहर निकाल लेंगे। दोस्तों आपको जल्दबाजी नहीं करनी है, जल्दबाजी में जो आईसी की पिन है वो भी उखड़ सकती है, इसलिए आपको आराम से काम करना है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर हमने जो आईसी है वो निकाल ली है और आईसी निकालने के बाद अब हम इसके अंदर लगाएंगे नई वाली आईसी। ठीक है, तो यहाँ पर मैं आप देख सकते हो ये वाली आईसी लगेगी इसके अंदर, 4440 डबल आईसी। यहाँ पे आप देख सकते हो इस पर लिखा हुआ होता है 440। तो इसको हम लगाएंगे। ठीक है, तो इसको लगाने के लिए बहुत ही इजी तरीका है, आपको इस तरह से इसके अंदर जितनी पिनें हैं छेद के हिसाब से मिला देना है इसको जैसे। और जो आईसी जहाँ पे हम कसते हैं स्क्रू, इन दोनों का होल का आपको ध्यान रखना है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर इस तरह से आपको सेट करना है और सेट करने के बाद जो हमारा सोल्डरिंग वायर है उसको ऐसे काम कर लेना है। आपको देख सकते हो आप इस तरह से सोल्डरिंग भी चलाते जाना है और जो वायर है उसको भी लगाते जाना है, जैसे आप वीडियो के अंदर देख सकते हो। आपको ध्यान रखना है फर्स्ट में यहाँ फर्स्ट वाली पिन पे लगा देना है और दूसरा फर्स्ट वाली यहाँ पे, जिससे आईसी आप काम करते वक्त इधर उधर डुले ना हिले ना। तो यहाँ पर हम सभी वायर जो सोल्डरिंग करेंगे इसीलिए ऐसे आपको ध्यान रखना है कौन सा भी पिन छूटना नहीं चाहिए। अगर एक पिन भी छूट गया है तो आपका जो साउंड प्रॉब्लम है वो बना रहेगा, सही नहीं होगा। इसलिए आपको ध्यान रखना है सभी पिनें सोल्डरिंग करनी है, जितनी आपने आईसी निकालते वक्त डिसोल्डरिंग किया था उसी तरह से। तो यहाँ पर मैं धीरे धीरे सभी पिनों को सोल्डरिंग कर लूँगा अच्छी तरह से। आपको ध्यान रखना है कौन सी पिन छूटनी नहीं चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर देख सकते हो आप
तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो हमने सभी पिनें जो थी वो सोल्डरिंग कर ली है। आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ अच्छी तरह से। तो यहाँ पर ध्यान रखना है गाइस, कौन सी भी पिन आपस में टच नहीं होनी चाहिए। अगर वो टच हो रही है तो आपको अलग करना है, वरना जो आईसी आपकी वो ख़राब हो सकती है। इसलिए आपको ध्यान रखना है, अलग अलग सभी पिनों को अलग अलग करना है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर जो हमारे आईसी है वो हमने इंस्टॉल कर दी है। अब हम इसको चेक करेंगे। तो पहले देख लेंगे जो फर्स्ट वाले आईसी के वायर जो वाइट वाले दिख रहे हैं ये बाहर कहाँ निकल रहे हैं, उसके बाद हम चेक करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो वाइट वाले वायर हैं इस पिन के अंदर जा रहे हैं। तो हमें स्पीकर का वायर एक यहाँ पर और एक यहाँ पर लगाना है। तो दोस्तों मैं इसको स्पीकर के वायर लगाने के बाद आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर हम 12 वाट डीसी इस एम्पलीफायर को करंट देते हैं और उसके बाद हम इसको ब्लूटूथ कनेक्ट करके जो आपको स्पीकर के वायर बताए हैं यहाँ पर लगा के हम चेक करेंगे जो हमारा एम्पलीफायर है आईसी डालने के बाद सही हुआ नहीं हुआ। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर मैं इसको 12 वाट डीसी दे रहा हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो इसके अंदर लाइट भी आ चुकी है। तो यहाँ पर मैं मोबाइल कनेक्ट कर देता हूँ दोस्तों। ठीक है, तो यहाँ पर हमारे पास ये मोबाइल है, इसको हम कनेक्ट करेंगे अवेलेबल डिवाइस। तो यहाँ पर जो है इसका राजेश रेडियो करके नाम आएगा, उसको हम कनेक्ट करेंगे स्कैन को डिवाइस। तो यहाँ पर आप देख सकते हो राजेश रेडियो नाम आ गया है। यहाँ पर हम क्लिक करके इसको पेयरिंग कर लेंगे, कनेक्ट कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर हमारा कनेक्ट हो चुका है एम्पलीफायर ब्लूटूथ से। तो यहाँ पर हम यूट्यूब पे कौन सा भी एक गाना लगा देंगे जो नो कॉपीराइट स्ट्राइक हो, वरना मुझे स्ट्राइक मिल सकती है दोस्तों। ठीक है, तो यहाँ पर मैं नो कॉपीराइट स्ट्राइक सर्च कर लूँगा, नो कॉपीराइट स्ट्राइक, और यहाँ पे म्यूज़िक पे क्लिक कर लूँगा। तो यहाँ पर बहुत सारे जो म्यूज़िक है ये हम कौन सा भी एक म्यूज़िक चलाकर आपको दिखाने के लिए बता देता हूँ दोस्तों। तो यहाँ पर गाइस हम स्पीकर का वायर लेते हैं। ये आप देख सकते हो हमारा स्पीकर का वायर है गाइस। ठीक है, ये आप देख सकते हो बहुत ही छोटा वायर है। तो हमें एम्पलीफायर को थोड़ा सा इधर करना होगा और एक काम करते हैं गाइस, हम यहाँ पर ही लगा के जो आईसी हमने डाली वहाँ पे लगा के आपको चेक करने के लिए बता देता हूँ। क्योंकि स्पीकर का वायर छोटा है और स्पीकर नीचे पड़ा है, उसके ऊपर सामान पड़ा है, इसलिए मैं आपको यहाँ पर स्पीकर नहीं दिखा सकता हूँ। यहाँ पर मैं इसको चेक कर लूँगा ऐसे ही लगा के। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो जो हमने आईसी डाली है वो वर्क कर रही है, यानी कि जो हमारा आवाज़ का प्रॉब्लम था इस एम्पलीफायर के अंदर वो हमारा सही हो चुका है। यहाँ पर मैं आपको एक बार फिर से वायर स्पीकर के लगा के आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों हमने जो म्यूज़िक लगाया वही चल रहा है यूट्यूब का। यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ गाइस। ठीक है, एक बार और। तो दोस्तों यहाँ पर जो हमने फर्स्ट वाली आईसी थी वो ओके हो चुकी है। तो एक बार हम जो दूसरी वाली आईसी है उसके भी वायर यहाँ पे लगा के हम चेक कर लेंगे फिर से एक बार, हो सकता है आईसी चालू हो। तो यहाँ पर मैं दोनों वायर लगा देता हूँ स्पीकर के और आपको चेक करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर गाइस हमने जब यहाँ पर लगाया तो आवाज़ तो आ रही है लेकिन बहुत ही कम आवाज़ आ रही है। ठीक है, और हम आईसी पर हाथ लगाते हैं तो आप देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा हीट हो रही है। आप वीडियो के अंदर नहीं देख पाओगे, मैं हाथ भी नहीं लगा पा रहा हूँ, बहुत ही गर्म हो रही है ये। तो हम इसको भी निकालेंगे, जैसे फर्स्ट वाली आईसी निकाली थी ऐसे ही इसको भी निकालेंगे। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा पेस्ट लगाएंगे इस आईसी के ऊपर भी।